उम्मीयो और ये बहुत रफीक मंसूरी दुकान <laughs> जय कुबेर जय महाकाली माँ आज चैत्र मास की अमावस्या का दिन है कुबेर दादा के दर्शन के लिए हजारों लाखों की संख्या में लोग बहुत दूर दूर से महाराष्ट्र से एमपी से दूर दूर से लोग आए हुए हैं कुबेर दादा के प्रति लोगों की श्रद्धा है कि इतने दूर से आने के बाद भी उनको कोई थकावट महसूस नहीं होता और हर महीने अमावस्या के दिन सभी लोग दर्शन करने आते हैं माँ नर्मदा का दर्शन करते हैं स्नान करते हैं और इस समय उत्तर वाहिनी परिक्रमा चलती है चैत्र मास में पूरा एक महीना आज उसका अंतिम दिन है आज के दिन वहाँ पर भी लाखों की संख्या में लोग दर्शन कर रहे हैं और माँ नर्मदा मैया का उत्तर वाहिनी का परिक्रमा भी कर रहे हैं समस्त आने वाले भक्तों के लिए भोजन प्रसादी की व्यवस्था भोजन प्रसाद ग्रहण करें शांतिपूर्वक दर्शन करें आप सबके मनोरथ पूर्ण हो ऐसी कुबेर दादा से महाकाली माँ से आशीर्वाद प्राप्त हो ऐसा कामना करते हैं और पुलवामा जो ये अभी हमला हुआ इसमें हमारे जितने भी श्रद्धा जो यहाँ के जो श्रद्धालु हैं या कहीं के भी हों जो पर्यटक थे उनको जिस तरीके से इन आतंकवादियों ने वहाँ पर मार गिराया है बहुत ही निंदनीय है इसके लिए सरकार को ऐसा कदम उठाना चाहिए कि दोबारा से कोई उ, और सबसे मेन चीज़ उन आतंकवादियों को जो सहयोग करते हैं सबसे पहले उनको भून लेना चाहिए जिस दिन ऐसा होना शुरू हो जाएगा तो आतंकवादियों को जो मदद मिलती है वो बंद हो जाए तो सारे आतंकवाद भी खत्म हो जाएगा और समस्त जितने भी हमारे भाई लोग शहीद हुए हैं या उनका शरीर कुबेर दादा से प्रार्थना करते हैं कि उनको सब उनको अपने चरणों में स्थान दें उनके परिवार वालों को जो है सांत्वना दिल मिले जय कुबेर जय महाकाली माँ आज रोज हमें કુબેર ભંડારી દાદાના દર્શનાર્થે આવેલા હતા ચૈત્ર મહિના દરમિયાન નર્મદા ઉત્તરવાયની પરિક્રમાનું અનેરું મહત્વ હોય દેશ વિદેશના લોકો પણ આ ઉત્તરવાયની પરિક્રમા કરવા અર્થે નર્મદાના કિનારે ચાણોદ ખાતે અને આવેલા હતા આજે આ ચૈત્રની છેલ્લી અમાસ હોય અમાસના દિવસે દૂર દૂરથી આ દાદાના દર્શનાર્થે અનેક વિસ્તારના લોકો ખૂબ મોટી માત્રામાં દર્શન આવ્યા છે દર્શન કરી અને પોતે ધન્યતા અનુભવે છે સાથે સાથે આજે મોટી માત્રામાં દર્શન આવેલા હતા આપણે અહીંયા આવીને દાદાના દર્શન કરીએ છીએ સાથે સાથે દૂધ જળ ફૂલ અને બીલીપત્ર વગેરે દાદાને અર્પણ કરી અને ધન્યતા લોકો અનુભવી રહ્યા છે